हाय दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं आहूजा 250 वाट मॉडल का फुल डिटेल देने वाले हैं। देखिए दोस्तों, आज ओपनिंग करके दिखाएंगे आहूजा का मशीन। देखिए ट्रांसफार्मर है, ये भी ट्रांसफार्मर है और एक कैपेसिटर है। दोस्तों अब आईसी आपको दिखाएंगे जिस पे आपका फुल लोड चलता है। देखिए एक हो गया, दूसरा दिखाते हैं आपको। नीचे दिया गया है, ये भी है दोस्तों, और 3 इधर है, दूसरे साइड भी 3 को लगा हुआ है। दोस्तों आप इस मशीन को लेने से क्या फ़ायदा है, क्या घाटा है, आपको हम बताएंगे। आप बने रहे लास्ट तक, तो आपको इस मशीन का पूरा डिटेल बताया जाएगा। देखिए कितना ohms का लगा हुआ है कैपेसिटर। लगभग 15,000 ohms का लगा हुआ है। दोस्तों इस मशीन को लेने से आप बॉक्स भी चला सकते हैं और यूनिट भी चला सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करें।